तो गाइस मैं आ चुकी हूँ पनिहार से नहा के और तैयार भी हो गई हूँ। अब मैं जा रही हूँ नीचे बिलात। तो हम पहुँच चुके हैं बिलात के खेत में। हमारे वहाँ नहीं होते हैं जो। तो ये है बिलात की बाखली। ये देखो काफी खूबसूरत बाखली यहाँ पे है। गाइस खाने में है रायता, बाड़, पापड़, अचार। ये देखो गाइस इतने सारे नारंगी हो रहे छोटे छोटे वाले, वो भी बिलात में। ये देखो नक्स ला रहे हैं नारंगी तोड़ के छोटे छोटे। जल्दी आ। ये देखो इतने छोटे छोटे नारंगी दिखा तो नक्स तोड़ के ला गया है। ये रहे गलगल्ला बिलात में जो हो रहे हैं। ये देखो इतने ज्यादा चूक हो रहे हैं यहाँ पे। आजकल सीजन चूक, माल्टे, नारंगी का ही है। तो गाइस अभी हम हैं नींद खेत। तो ये देखो सेल्फी। भली छाजी रे पहाड़ सिंगारे में भली लगी रे, गल बंदा नथुली पैरी रे, गल बंदा नथुली पैरी रे, पहाड़ सिंगारे में भली छाजी रे। हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग। पहला आई होप कि सब ठीक होला। तो दोस्तों अभी बजे हैं सुबह के 8:30 बज चुके हैं। तो धूप तो आई नहीं है, 9 बजने वाला हुआ। तो नाश्ता वगैरह तो हो चुका है। तो करते हैं आज का ब्लॉग स्टार्ट। मेरे ब्लॉग को लास्ट तक जरूर बने रहिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए। तो गाइस अब चलते हैं लकड़ियों के लिए। तो धूप तो अभी आएगी नहीं, देख सकते हो आप कैसा हो रहा है मौसम। और नवीन को लग रहा है हमारे घर के वहाँ धूप आ रखी है, और धूप देखने आया है बट धूप नहीं आई है। तो अब जाते हैं लकड़ों के लिए सिमरौर के जंगल। और चाची भी आ रही है वहाँ से, चाची भी आएगी, भावना की मम्मी कुंदी अम्मा। तो हम जाते हैं लकड़न। हाँ गाइस हमको कुछ ज्यादा ही ठंडा हो रहा है अम्मा। ठंडा है खिला रहे दूध, ठंडे रोट है भाई में। अब हम चलते हैं लकड़ी के लिए। कपड़े में धो दूंगी यहाँ आके, भिजा दिया। काम 11 बजे यार शिमरौर गाँव में आने भी रोज इधर तात लग रहा। गाइस ये देखो चाची लकड़ी के लिए जा रही है बट 100 डॉलर उड़ के जा रही है। तो चाची दतैया ए दो टूट गयो बेरा। चाची पयोने चकाचक लागल दतई भी जदू लकड़ वहाँ उदो काटनी हम चाची आज। टूटे हैं ना टूटे। तो अब मिलते हैं आपको सिमरोड पहुँच के। अब जाते हैं। रास्ते में तो चलने में फोन ही लग जाता है, झिलमिल हो जाता है। मुँह का दांत। और कुंदी अम्मा साथ में बल्द भी लेके आ रही है। ये देखो अगली बार बल्द को जाने देते हैं क्योंकि वो मारने भी आता है। एक वाला फर्स्ट वाला। हाँ खाया चाची। ये है बैल, अभी जा रहे हैं ग्वाल चरने। तो हम पहुंच चुके हैं बिसोनी। ये देखो पूरा कोहरा लग रखा है यहाँ पे भी। हम हैं बिसोनी गाड़ में। इधर को तो थोड़ा थोड़ा मतलब थोड़ी धूप आई रखी है, तात लग रही साइड ही। हमारा घर तो कुछ ज्यादा ही ठंडा हुआ। ये देखो अभी बैल जा रहे हैं चरने, एक बच्ची भी है उनके साथ। और वैसे तो पूरा कोहरा लग रखा है। ठंडा भी हो रहा है, ठंडा। तो फिर मिलते हैं। ये देखो कैसे जा रहे हैं बैल वगैरह प्याओ न बाट के जना चाओ। तो गाइस लकड़ियां हो चुकी हैं, सर पे रख दी हैं। भावना ने को उठा दिया है। भावना भी लेके आ रही है उधर साइड, उसने रखे हुए हैं तो वो भी उठाने लगती है। भारी हो रहे हैं बहुत ज्यादा। तो दोस्तों मैं पहुंच चुकी हूँ घर। जंगल से लकड़ लागी हूँ। अम्मा तो नए कपड़े ले खुद ही धोलन। मैल कह रही मैं दे दूँ ना, मैं खुद क्या दो ना तेरे कपड़े। तो गैस मैं आ चुकी हूँ पनिहार से नहा के और तैयार भी हो गई हूँ। अब मैं जा रही हूँ नीचे बिलात। अम्मा बैठे हुए बोतल भी ले जा रही हूँ साथ में। तो अब जाते हैं सीलू और मैं जा रहे हैं। तो नक्स भी आ रहा है और सीलू आगे पे है। तो मिलते हैं फिर। अभी नक्स भी आ चुका है। हेलो गाइस।
तो मिलते हैं अभी। तो हम पहुंच चुके हैं बिलात के खेत में। आगे वंसु चल रही है, पीछे पे नक्स। और यहाँ हमारे खेत भी हैं। वो नीचे हैं जो बंच बैठाने वाले हैं। ये देखो गाइस, केले की घड़ी बिलात में। तो ये है बिलात की बाखली। तो आपको भी दिखाते हैं। यहाँ पे हो रहे हैं माल्टे हैं। ये क्या है सिला? जमीर गाइस, ये है जमीर बिलात में। हमारे वहाँ नहीं होते हैं जो। तो ये है बिलात की बाखली। ये देखो काफी खूबसूरत बाखली यहाँ पे है, पूरी बाखली। गाइस, खाने में है रायता, बाड़, पापड़, अचार। तो सब लोग खा रहे हैं यहाँ पे खाना। यहाँ पे नेक्स्ट बैठा है। गाइस, दुकान फुल गिराओ कह के देखो, आज तक बता दिया। ले राजा है इसका नाम, ले राजा। ये देखो, हेलो दोस्त, हेलो कर दो, हेलो कर दे जीवा। ये देखो नक्स ला रहे हैं नारंगी तोड़ के, छोटे छोटे। जल्दी आ। ये देखो इतने छोटे छोटे नारंगी, दिखा दो। नक्स तोड़ के ला गया है। ये देखो, ये देखो गाइस, इतने सारे नारंगी हो रहे, छोटे छोटे वाले, वो भी बिलात में। क्यों पे 100 पीस है बल सीला, बट पता नहीं कैसा है, बट बहुत अच्छे लग रहे हैं। बिलात में और रखे हैं दन्नी का लोगों के वहाँ पे। गाइस, ये रहे गलगल्ला बिलात में जो हो रहे हैं। अब हम चलते बने घर को, और चूक भी हो रहे हैं यार यहाँ इतने। तो खाना हमने खा दिया, जा बुला के लाना बुला रही है बोलना। तो खाना हमने खा दिया है बारसी में, बिलात में। अब हम जा रहे हैं घर को। तो मैं आपको दिखाती हूँ चूक, इतने बड़े बड़े दाने। ये देखो इतने ज्यादा चूक हो रहे हैं यहाँ पे। आजकल सीजन चूक, माल्टे, नारंगी का ही है। सीजन के हिसाब से पहाड़ों में फल भी उगते हैं, लग जाते हैं मतलब पेड़ पे। तो इतने ज्यादा हो रहे हैं और इतने बड़े बड़े। ये देखो गाइस, ये देखो इतने चूक हो रहे हैं, चूक ही चूक। क्या बोल रहा है? सब चीज बिलात में। नक्सू बोल रहा है सब कुछ बिलात में हो रहा है। हमारे बड़े में कुछ नहीं हुआ है बस। बड़े में सिर्फ अमरूद होते हैं। तो गाइस, यहाँ हमारे खेत भी हैं, बंजर वाले हैं। इस साइड को नीचे पे, यहाँ से दिखने, वो नीचे पे हमारे खेत हैं, वहाँ नीचे। यहाँ पे मेरी बुआ लोग घास काटने आते थे पहले। तो यहाँ पे बोते भी थे, आजकल तो वैसी है बंजर प्लायन। अब उसको साफ करना है, उस पे कुछ बोते हैं अब, और कुछ नहीं है। तो गाइस, अभी हम हैं नींद खेत। तो ये है हमारे प्रधान जी का घर, और वो है बुलेट। वो है बुलेट प्रधान जी की। रुक जाना, क्या मैं बनूं? और शीला बोल रही है रील्स बना। ये देखो प्रधान जी की सब्जी, इतने बड़े आलू हो गए हैं और हम लोगों ने भी लगाए नहीं है। प्रधान जी के खेत है ये हमारे। कदू कामदार हो, मैं प्रधान पत्ते लेनी नहीं, मेहनती। गाइस, ये देखो इन खेत में पपीते बहुत ज्यादा हो रहे हैं दिप्पू का लोगों के घर पे। ये दिप्पू का लड़का। हेलो हेलो बोल तो। गाइस, ये है निनखेत वाली रोड। ये देखो, ये जाती है, कहाँ जाती है ये बता दो नक्स से, हमारे स्कूल के वहाँ। ये है आशा अम्मा, मेरी नाक के पटा होगी है जिनको खा खा के। सीलो भी है पीछे, कविता अम्मा है, और चंपा अम्मा, और मंजू अम्मा, और जयू है आगे, परवीन का लड़का। हेलो हेलो कर दो। इसको थोड़ी शर्म आती है, शर्म आती है इसको, शर्माता है ये, शर्माता है थोड़ा थोड़ा। गाइस, हम थक चुके हैं, अब हम यहाँ पे बैठ गए हैं। यहाँ से हिमालय का व्यू काफी सुंदर आ रहा है, और लिक्तड़ भी दिख रहा है यहाँ से काफी सुंदर। बीच में पोलल भी गए हैं, माछी खेत। झूम क्यों कर, ये देखो पोल पोल है कल्ला हो।
वो है पंचाचूली, ये वाली मुझे जाने पंचाचूली। तो यहाँ पे हम माल्टा भी खा रहे हैं। देखो कविता मछली है। जय क्या जय माल्टा दिखा दो, माल्टा दिखा दो ऊपर को। ये देखो पहाड़ी माल्टे। और एक वहाँ पे अम्मा छिल रहे हैं। माल्टा ऐसे हैं, ऊपर से खट्टे नीचे से मीठे, रसदार। गाइस माल्टा छिल दिया है। ऐसे छिलते हैं। दिखा दो सबको एक बार इधर। गाइस ये देखो माल्टे। अब हम खाते हैं माल्टे। काफी यम्मी हो रहा है खाना खाने के बाद। थकान भी लग चुकी है, चलते चलते पानी प्यास भी लग गई है। और फिर साथ में माल्टा। और यहाँ सेल्फी चल रही है। एक गायकार आ रहे हैं। गाइस एक सिंगर दिखाते हैं। सिंगर गाने गाने वाले हैं यहाँ पे। चलो गाओ गाओ बाहर कर हो स्टाइल यो हम गाओ यो। मजा ये देखो सेल्फी। क्या भली चाज रे, पहाड़ सिंगारे में भली लागी रे, गल बंदा नथुली पैरी रे, गल बंदा नथुली पैरी रे, पहाड़ सिंगारे में भली चाज रे। ज्यादा ज्यादा लाइक कमेंट शेयर इनकी आवाज को। तो दोस्तों अभी बज चुके हैं 3:30 4 बजने वाले हैं। बिलात से तो मैं आ गई थी, थोड़ी देर फिर अंदर बैठ गई थी क्योंकि थकान भी लगी थी। अब मुझे कपड़े भी उठाने इतने सारे, अम्मा के भी हैं मेरे भी हैं। जो सूख रखे हैं उनको उठा देते हैं, जो गीले हैं उनको फिर ऐसे ही सूखने देते हैं क्योंकि कल भी सुबह 11 बजे तक धूप नहीं आएगी, उसके बाद धूप आएगी तब सूखेंगे। तो अब ड्यूटी है मेरी कपड़े उठाने की। लकड़ी तो मैंने रख दी है अंदर। अम्मा तो घूमने चलेगी, आपको पता ही होगा अम्मा रोज घूमने चले जाती है धूप सेक के आराम से। जब धूप चले जाती है उसके बाद अम्मा आती है 4-5 बजे आती है। तो मैं उठाती हूँ कपड़े। तो मिलते हैं। तो दोस्तों अभी बज चुके हैं शाम के 5। तो मैं लेके आई हूँ सब्जी। लाई काटते हैं आज सब्जी में हरी हरी। हाँ ना तो काटते हैं लाई की सब्जी। गार्डन से अम्मा लेके आई थी, शायद पहले ही लेके आ गई थी। नीचे गार्डन पे बहुत ज्यादा लाई हो रही है तो आज बनोनो लाई साग तुमले खला आज है। मतलब आजकल लाई का सीजन बहुत पहले से चल रहा है, हम तो कब से खाने में लग रखे हैं। और आरती आ चुकी है स्कूल से। हेलो, कितने दिन में आ रही है तू आज? 11 दिन में। पहला के मुगो नहीं वो बच्ची रे यहाँ ठुल्ली है जी। हाँ गाइस ये देखो कितनी काली हो रही है। गाइस वो डन से आया हूँ। कौन पहले वो डन से आया हूँ। कौन से डन में कौन सी जगह गई थी? पुराने तिल गई पुराने थिल गई थी। कस भी बरात डांस न करे। वो तो गंगोली आट गई। तू नहीं गई थी? सिबो नहीं गई है बरात में। तो गाइस अब काटते हैं सब्जी। तो मिलते हैं सब्जी काटने के बाद। तो दोस्तों सब्जी काट के अम्मा ने अंदर भी रख दी है। अब मैं जा रही हूँ भारी बनियार क्योंकि मैं मालमोल चली गई थी, कुछ काम आ गया था अर्जेंट कॉल। वहाँ पे वो नेपाली आए थे काम करने के लिए, इसीलिए चाचा ने बोला एक बार ऊपर जाते बात करनी थी उनको। तो हम जाते हैं पनियार। काफी शाम भी हो चुकी है आज, तो काफी लेट हो गए हैं पानी भरने के लिए। 5:30 होने वाले हैं। पता नहीं लक्ष्मी भर के लागी। तुम झाड़ जा रही है? अच्छा कुंदी अम्मा घास लेके भी आ गई है। तो गाइस लक्ष्मी भी आ चुकी है। हेलो गाइस। सबने हेलो गाइस सीख दिया मेरे से फिलहाल। और मैं भी जिससे बोलती हूँ बस हेलो गाइस ही बोलती हूँ आजकल। कदू भी आग पड़ गया आज, बाप रे। ते ना मैं प्याज लगवाना जाने ये गाड़ में या कचका खुयो मामा दिख है। ये देखो चाचा ने कितना अच्छा खेत बना रखा है, इसमें प्याज लगाएंगे। बिल्कुल एकदम स्मार्ट बना रखा है इसको। प्याज लगाने के लिए ऐसे बनाया जाता है। पहली प्याज थाल दरी जाओ, बाद जब ठुल ठुल हो जब लगाई जाओ, फिर गनावन गनावन बनोना फिर लगोना। मतलब क्यारी टाइप के बनाते हैं बड़े बड़े। तो दोस्तों हम पहुंच चुके हैं रोड पे। तो काफी शाम हो गई, आप देख सकते हो बैकग्राउंड पूरा अंधेरा सा आने लग गया है
गगरी लकड़ी के हाथ में, लक्ष्मी के हाथ में पकड़ा दी है, क्योंकि अब ब्लॉग एंड कर देते हैं। तो आज का ब्लॉग कैसा लगा कमेंट में जरूर बताना। तो मिलते हैं अपने नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक सब लोग भले रहिए। ब्लॉग पसंद आए तो लाइक कमेंट एंड शेयर जरूर कर दीजिए अपने दोस्तों के साथ। तो मिलते हैं अपने नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय एंड टेक केयर। जय देवभूमि उत्तराखंड।